नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर वरुण। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और वो बहुत जल्दी-जल्दी बीमार पड़ते हैं, उन्हें बहुत जल्दी-जल्दी जुकाम, खाँसी, सांस लेने में तकलीफ, ऐसी प्रॉब्लम्स जल्दी-जल्दी डेवलप होती हैं, आप उनका ट्रीटमेंट कराते हैं, फिर भी उनको ये समस्या डेवलप होती है, तो आप होम्योपैथी की सेम्ब्यूकस नाइग्रा 30 बच्चे को 4-4 बूंदें दिन में 3 बार दे सकते हैं और आप देखेंगे आपका बच्चा बीमार पड़ना बंद हो जाएगा और जुकाम-खाँसी भी उसे कभी-कभार लगने वाला ही ऐसा हो जाएगा कि कभी-कभार ही उसको जुकाम-खाँसी लगा करेगी। अगर फिर भी कुछ इश्यू आता है, आराम नहीं आता है, नीचे दिए गए नंबर पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और मुझसे वन ऑन वन बात करके अपनी बीमारी का ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। अपना ख्याल रखिए और मैं आपको मिलता हूँ अगले वीडियो में।